आज हम उज्जाई प्राणायाम के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम उज्जाई प्राणायाम के फ़ायदे देख लेंगे, फिर उसके बाद मैं बताऊंगी आप लोगों को कि उज्जाई प्राणायाम करते कैसे हैं। तो चलिए सबसे पहले उसके फ़ायदे जानते हैं। उज्जाई प्राणायाम का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है कि थायराइड के जो पेशेंट हैं वो अगर 10 से 15 मिनट इसको रोज़ खाली पेट करते हैं तो उनके थायराइड की प्रॉब्लम सॉल्व होने लगेगी। तो थायराइड के लिए सबसे अचूक उपाय है क्या? उज्जाई प्राणायाम करना। खाली पेट 10 से 15 मिनट रोज करें और फिर 1 से 1.5 महीने में इसका रिजल्ट देख लें। दूसरा इसका फ़ायदा क्या है? जो लोग स्टैमर करते हैं, जो लोग हकलाते हैं, चाहे बच्चे हों या बड़े हों, हकला हकला कर बोलते हैं, अगर वो रोज़ से 10-15 मिनट इसकी प्रैक्टिस करेंगे रोज़ ही सुबह खाली पेट, तो उनके वो हकलाने की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। नंबर 3 इसके फ़ायदा क्या है? जो लोग सोते समय खर्राटे भरते हैं, जिनके मुंह से नाक से खर्राटों की आवाज़ आती है, कई लोग तो सोते नहीं भी होते हैं और बगल में सिर्फ वो लेटे होते हैं, तब भी उनके गले से खर खर की आवाज़ आती है जो कि खर्राटे जैसे ही साउंड करती है। तो वो खर्राटों की आवाज़ भी उज्जाई प्राणायाम से दूर होती है। इसको भी उन लोगों को भी 10 से 15 मिनट रोज़ सुबह करना है इसको, खाली पेट। चौथी इससे क्या बीमारी ठीक होती है, क्या प्रॉब्लम ठीक होती है? गले में अक्सर आपने महसूस किया होगा कि जब तब कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा टॉन्सिल हुआ करते हैं, किसी को बहुत ज़्यादा एलर्जी होती है, थोड़ी सी भी कहीं पे धूल हो गई तो उन्हें छींकें आने लगती है। किसी लोगों को तो परफ्यूम से भी किन्हीं किन्हीं को एलर्जी होती है। तो ऐसे लोगों को उज्जाई प्राणायाम ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए 10 से 15 मिनट के लिए रोज़ सुबह खाली पेट। इससे उनकी वो एलर्जी की प्रॉब्लम, टॉन्सिल की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, दूर होने लगेगी धीरे-धीरे। एक दिन में देखिए कोई भी प्राणायाम करेंगे आप, एक दिन में या 5 दिन में, 10 दिन में उम्मीद ना करें। आप इसको रेगुलर प्रैक्टिस करते रहें और प्रैक्टिस करने से पहले चेकअप कराएँ और उसके 10-15 दिन के बाद चेकअप कराएँ। आप देखेंगे रिज़ल्ट आपके फ़ेवर में ही आएगा। तो उज्जाई प्राणायाम के मैं फ़ायदों के बारे में बात कर चुकी हूँ और ये सारे फ़ायदे ऐसे हैं जो आजमाए हुए हैं। किताबों में लिखे हुए कोई भी फ़ायदे नहीं हैं, या तो मैंने खुद आजमाए हैं अपने कुछ स्टूडेंट्स के ऊपर, या फिर लोगों ने मुझे बताया कि ऐसा-ऐसा करने से मुझे फ़ायदा हुआ, तो मैं वो आपसे शेयर कर रही हूँ कि आप लोग भी करें और आप लोगों को भी क्या फ़ायदा होते हैं, आप कमेंट भी ज़रूर करें। अच्छा, इसको करते कैसे हैं? चलिए मैं बताती हूँ कि उज्जाई प्राणायाम को करना कैसे है। सबसे पहले क्या करना है, गले से एक आपको अंदर ही अंदर आवाज़ निकालनी है मुंह बंद करके। पहले आप छोटी-छोटी आवाज़ निकालिए, फिर जब आप समझ जाएंगे कि आप लंबी आवाज़ ले सकते हैं तो लंबी आवाज़ खींचें और फिर जब सांस टूटने लगे तो अपने चिन को चेस्ट पे लगा दें। उसके बाद थोड़ी देर के बाद दाहिने नाक बंद करके बाएं नाक से सांस निकाल दें। चलिए करते हैं, देख के आपको समझ में आएगा। ऐसे छोटी-छोटी पहले आवाज़ निकाल के देख लें कि आप लंबी आवाज़ निकाल सकते हैं कि नहीं। तो लंबी आवाज़ निकालने के लिए कैसे करेंगे? एक बार फिर से करेंगे। जब आपकी आवाज़ टूटने लगे, आपसे गले से आवाज़ नहीं निकल रही है, तो आप अपने चिन को इस पे लगा के सांस रोके रहेंगे और उसके बाद जब सांस टूटने लगे तो दाएं नासिका बंद करके बाएं नासिका से सांस को निकाल देंगे। चलिए एक बार फिर से मैं बताती हूँ, करें, साथ में आप लोग भी कर सकते हैं। जब सांस टूटने लगे
पहले तो आपकी आवाज़ बंद होने लगेगी जब आप खींचते हैं आवाज़, तो जब आवाज़ बंद होने लगे लेकिन सांस तब तक टूटती नहीं है, सिर्फ आवाज़ बंद होने लगती है क्योंकि गले से आवाज़ निकालने में ताकत लगती है। तो आवाज़ जब छूट जाए, आपकी बंद होने लगे, तब आपको क्या करने हैं, अपने चिन को सांस रोक के चेस्ट पे लगाना है। उसके बाद जब सांस बिल्कुल ही टूटने लगे तो दाएं साइड से बंद करके बाएं साइड से निकाल लेना है। बहुत सिंपल है। अच्छा, जब आप ये प्रैक्टिस कर लेंगे, इसी तरह से मैं ज़्यादा बताने लगूंगी तो वीडियो लंबा हो जाएगा। इसी तरह से आपको कितना क्रम करना है, ये 8 से 9 बार एक दिन में एक टाइम में करना है। जब आप सुबह खाली पेट करें तो बहुत ही अच्छा है। अगर सुबह किसी कारणवश नहीं कर सकते तो आप शाम को भी कर सकते हैं। जब आप लंच करते हैं उसके 4 से 5 घंटे के बाद आप उज्जाई प्राणायाम कर सकते हैं। इसी तरह से उसको आप शाम को भी करिए, लेकिन सुबह करें तो बहुत ही अच्छा है। कोई भी प्रैक्टिस, कोई भी प्राणायाम सुबह करने से जो शुद्ध हवा होती है, शुद्ध वातावरण होते हैं, उसका तो कोई मोल नहीं है। वो हमें शाम को नहीं मिलता है, लेकिन मजबूरी में अगर हम कुछ नहीं से तो कुछ तो बेहतर ही होगा। इसलिए अगर आपको सुबह टाइम नहीं मिलता तो आप शाम को भी कर सकते हैं। अच्छा, जब आप इसकी प्रैक्टिस कर लें तो आपको क्या करना है, अपने गले को, क्योंकि आपने गले को बहुत खींचा है इसकी नसों को, तो इसको थोड़ा सा ऐसे करके रेस्ट दिलाएंगे। हल्का सा मसाज कर लें, 1 से 2 सेकंड के लिए गले का मसाज भी करेंगे। कैसे? ऐसे करके गले का मसाज कर लें। तो मुझे उम्मीद है कि आपने ये समझ लिया होगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यदि आप चैनल पे नए हैं तो। बाय बाय, टेक केयर।